हेलो गाइस, आज हम बनाएंगे चिकन चिल्ली ड्राई। सबसे पहले ऑयल, गार्लिक, जिंजर, चॉप कांदा, डाइस शिमला मिर्च, डाइस कांदा, ग्रीन चिल्ली, डाइस ग्रीन चिल्ली को अच्छे से टॉस करेंगे। चल कश्मीरी चिल्ली पेस्ट टॉस करेंगे। स्टोक वाटर, एरोमेटिक पाउडर, व्हाइट पेपर, सॉल्ट, सोया सॉस, कोटिंग किया हुआ चिकन, थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर, स्प्रिंग ऑनियन। रेडी हो गया है। चिकन चिल्ली रेडी हो गया है। ले जो तो खा ले। चिकन चिल्ली रेडी हो गया है।